ये देखो पिक्चर हिट हुई नहीं और इन लड़कियों के स्टेटस देखो कि माय डैड इज माय रियल बाहुबली। नहीं, हमारा बाप तो जैसे कटप्पा है ना। साला एक बार और कैंडी क्रश की रिक्वेस्ट भेजी तो तेरी दोनों कैंडियां फोड़ दूंगा। जिंदगी में कुछ नहीं कर पाएगा, हताश हो जाएगा, सिर्फ ताली बजाएगा और कहेगा कि साला एक मच्छर आदमी को हिंजड़ा बना देता है। अरे ओ सांभा, कितना दारू सीज किए हैं सरकार बिहार में? सरदार पूरे 16,000। ये क्या हो रहा है? हर कोई माँ बाप बन के घूम रहा है। मेरा दिमाग हो रही है। अब कल को कोई काम के बाप बन जाएगा। वही बाबा तो ये कहता है सब लोग ढोंगी है, खुद का प्रचार करते हैं। असली बाबा वो जो योग करे हमारे जैसे पेट घुमा के। कितने आदमी थे हैं? तेरी माँ से पूछ, हमको क्या पता। Hello guys, this is my first videos. If you like these videos, please comment and like, and don't forget to subscribe.